Hello students, welcome back to the next session for the chapter solutions of class plus 2. Before moving on to the next topic, we will just recall what we have learned in the previous session. And as you know that we have learned about the colligative properties, and these are the properties which depends upon the nature of solute particles. Sorry. On the number of solute particles, but not on the nature of solute particles, right? Or we can say that which depends upon the concentration of solute only. And in that we have done that there are four types of colligative properties. First one is relative lowering in vapor pressure. Second one is elevation in boiling point. Third one is depression in freezing point. Fourth one is osmotic pressure, right? And we were doing the first one, that is relative lowering in vapor pressure, and we did the expression that is P naught minus P, that is P is total pressure, P naught is the pressure of pure solvent, vapor pressure of pure solvent, upon P naught is always equal to XB, that is mole fraction, right? And we have also conclude a new formula for the numericals for the relative lowering in vapor pressure. For very dilute solutions, there is a different one, and for the simple solutions, there is different. If there is a very dilute solution is there, then we will apply the formula P naught minus P upon P naught is equal to WB into MA upon WA into MB, right? So WA yahan pe kya hai? It is a mass of given mass of the solvent, WB is the given mass of the solute, MB is the molar mass of the solute, MA is the molar mass of solvent, okay? And P naught minus P is lowering in vapor pressure, upon P naught becomes relative lowering in vapor pressure. This is for very dilute solutions, and for simple solutions or simple dilute solutions ke liye, we have the formula of that is P naught minus P upon P aaya yahan pe, total pressure. Yahan pe tha pressure of pure solvent, yahan pe aayega total pressure. That is always equal to, this would be same, that is WB into MA upon WA into MB. So today we are going to do the numericals problems related to the relative lowering in vapor pressure. That is the first colligative property that we did yesterday, right? So the first numerical problem for the relative lowering in vapor pressure is, the vapor pressure of pure water at 298 Kelvin is 23.8 mm of Hg. Hame diya hua hai ki vapor pressure of pure water, matlab hame P naught given hai, 23.8 mm of Hg we are given with this. To hum yahan pe likhte rahenge saath mein jo hume given hai, to ye better method hai numerical karne ka. Jo given hai wo saath ke saath likhte raho. That is P naught is given as 23.8 mm of Hg, okay? Now we have 50 gram of urea is dissolved in 850 gram of water. Water ka molecular formula pata hai hame kya hota hai, H2O, and urea ka bhi pata hai, वैसे यहाँ पे दिया हुआ given है NH2CONH2, ठीक है? तो हमें दिया हुआ है urea and water. तो water obviously ज़्यादा है तो solvent होगा, urea क्या है हमारे पास solute है. तो urea को लेंगे B, तो WB हमें दिया हुआ है कितना 50 ग्राम कॉमा, और WA हमें कितना दिया हुआ है बेटा, WA दैट इज मास, गिवन मास ऑफ द सॉल्वेंट इज 850 ग्राम्स, राइट? नाउ अगेन कैलकुलेट द वेपर प्रेशर ऑफ वाटर फॉर दिस सॉल्यूशन. जब हमने वाटर में यूरिया डाल दिया, तो जो सॉल्यूशन बनेगा, जो मिक्सचर बनेगा, उसका हमने अभी वेपर प्रेशर फाइंड करना है, एंड इट्स रिलेटिव लोअरिंग इन वेपर प्रेशर. हमने वेपर प्रेशर भी फाइंड करना है, मतलब पी फाइंड करना है, दैट इज पी सॉल्यूशन का, ठीक है? और हमने रिलेटिव लोअरिंग इन वेपर प्रेशर भी फाइंड करना है, पी नॉट माइनस पी अपॉन पी नॉट भी फाइंड करना है. तो वी हैव टू फाइंड, आवर मोटिव इज टू फाइंड दीज टू थिंग्स इन दिस न्यूमेरिकल, ठीक है? एंड फ्रॉम द मॉलिकुलर फॉर्मूलाज ऑफ एच टू ओ एंड वी कैन से द which one urea, we will find or calculate the molecular masses of
A is water. We also always know that it is always equal to 18 gram per mole. And B, a molar mass of B, that is urea, that is comes out to be always equal to 60 gram per mole. अगर आप इसे याद कर सकते हो तो याद भी कर लेना बेटा, तो ये ऐसा ही आएगा. ठीक है, क्लियर. नाउ दिस इज अबाउट, दिस इज व्हाट इज गिवन टू अस एंड दिस इज व्हाट वी हैव टू कैलकुलेट. नाउ आपको पता लग गया हमें बेटा ये गिवन है, पी नॉट दैट इज वेपर प्रेशर ऑफ प्योर सॉल्वेंट गिवन है. मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, हमें गिवन मास ऑफ सॉल्यूट गिवन है, सॉल्वेंट गिवन है, मोलर मास हमने दोनों के फाइंड कर लिए, हमने रिलेटिव लोअरिंग इन वेपर प्रेशर फाइंड करना है और हमने वेपर प्रेशर फाइंड करना है पूरे सॉल्यूशन का. ठीक है, क्लियर. नाउ हमें पता है अकॉर्डिंग टू, या हमें पता है कि रॉड्स लॉ यूज़ करेंगे या रिलेटिव लोअरिंग इन वेपर प्रेशर वाली फॉर्म यूज़ करेंगे, इक्वेशन यूज़ करेंगे, तो हमें पता है कि क्या होता है वो, दैट इज पी नॉट माइनस पी अपॉन पी नॉट इज ऑलवेज इक्वल टू, पता है हमें डब्ल्यू बी एम ए अपॉन डब्ल्यू ए एम बी, यही होता है ना. ठीक है, क्लियर. हम ये फॉर्मूला ये लगा दो, ये फॉर्मूला लगाएंगे सीधा ही, और आपको सीधा वो फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है कि हमने कल किया था एन ए अपॉन एन ए प्लस एन बी, क्योंकि हमें पता ही लग रहा है कि ये 50 ग्राम है, ये 850 ग्राम है, तो डाइल्यूट ही है ऑब्वियसली. ठीक है, तो हम ये फॉर्मूला मोस्टली बड़ा फॉर्मूला यही अप्लाई करेंगे, ये बहुत क्लियर केस में अप्लाई करेंगे. कब करेंगे बता दूंगा, मोस्टली ये अप्लाई करेंगे, ये इजी, ये दोनों में से कोई भी अप्लाई कर देना, कोई दिक्कत नहीं है, पर ये ज़्यादा बेटर अगर अप्लाई करोगे तो, क्योंकि दोनों फॉर्मूलाज में कुछ खास फर्क नहीं है बेटा. आप बोलोगे नीचे पी नॉट है सर, यहाँ पे पी है तो फर्क पड़ जाएगा, कोई ना कोई नहीं पड़ेगा, क्योंकि हम हमेशा सॉल्यूट ले रहे हैं नॉन वोलेटाइल. तो अगर सॉल्यूट लेंगे नॉन वोलेटाइल तो टोटल प्रेशर और प्रेशर ऑफ प्योर सॉल्वेंट ऑलमोस्ट सेम होगा, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, पड़ेगा मैं समझ गया. पर जो डाइल्यूट है तब तो यही लेंगे, जब डाइल्यूट कम है तो हम ये लेंगे. तो हमारे पास अभी वेरी डाइल्यूट सॉल्यूशन है, पता लग रहा है हमें 50 ग्राम है, यहाँ पे 850 ग्राम है, तो हम यहाँ पे ये लेंगे, ऊपर वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे. और किसी और में अगर वेरी डाइल्यूट नहीं हुआ तो हम यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, क्योंकि उसमें केस में ये दोनों फर्क पड़ जाएगा. अगर वेरी डाइल्यूट सॉल्यूशन है, बहुत डाइल्यूट सॉल्यूशन है बेटा, तो इन दोनों में से कोई भी अप्लाई कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा ज़्यादा, क्योंकि ऑब्वियसली दोनों ऑलमोस्ट सेम होंगे. ठीक है, बट ऑलमोस्ट सेम होंगे, अप्रॉक्सीमेटली सेम होंगे, मैं ऐसे नहीं बोल रहा सेम ही होंगे, मैं बोल रहा हूँ अप्रॉक्सीमेटली सेम होंगे. बट अगर सॉल्यूशन वेरी डाइल्यूट नहीं है तो हमें देख के अप्लाई करना पड़ेगा कौन सा अप्लाई करना है. ठीक है, तो हम ये अप्लाई करेंगे. राइट, नाउ अप्लाइंग दिस वी हैव डब्ल्यू बी, एज वी नो दैट डब्ल्यू बी इंटू एम ए ऊपर आएगा, ऊपर बी और ए आएगा, नीचे रिवर्स आएगा, डब्ल्यू ए इंटू क्या आ जाएगा, एम बी आ जाएगा. यूजिंग द वैल्यूज ऑफ वी हैव पी नॉट, पी नॉट, डब्ल्यू बी, एम ए, डब्ल्यू ए, एम बी, इन सारी वैल्यूज को इसमें पुट कर देंगे अगर हम, तो क्या आएगा हमारे पास, तो मैं आपको यहाँ पे लिख के बता रहा हूँ यहीं पे, ताकि आपको ईजी हो जाए इसको समझना. तो वी हैव दिस विद अस, दीज वैल्यूज विद अस, एंड वी हैव टू यूज दिस दीज वैल्यूज इन दिस रिलेशन. तो वट वी विल गेट, पी नॉट इज 23.8, राइट, माइनस पी अपॉन 23.8 ओनली, एंड डब्ल्यू बी इज गिवन एज 50, एम ए इज गिवन एज 18, एंड डब्ल्यू ए इज गिवन एज 850, एंड एम बी इज गिवन एज 60. तो इस सभी को आप सॉल्व करोगे तो जो आंसर है वो आएगा आपका पी, दैट इज अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू, वी कैन से अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू आपका आ जाएगा 23.4 mm ऑफ Hg. तो हमारा ये फर्स्ट पार्ट हो गया, दैट इज हमने फाइंड कर लिया जो फर्स्ट पार्ट था वेपर प्रेशर ऑफ वाटर फॉर दिस सॉल्यूशन. तो हमने इस सॉल्यूशन के लिए वेपर प्रेशर फाइंड कर लिया, जो क्या होगा सॉल्यूशन का फाइंड कर लिया. ठीक है, दिस इज द फर्स्ट पार्ट. तो सेकंड पार्ट के लिए हमने क्या करना है, सेकंड पार्ट में हमने फाइंड करना है पी नॉट माइनस पी अपॉन पी, ये फाइंड करना है. तो सेकंड पार्ट में हम इस दोनों की वैल्यूज पुट नहीं करेंगे, तो इस सारे एक्सप्रेशन की वैल्यू फाइंड करेंगे. तो फॉर सेकंड पार्ट वी हैव पी नॉट माइनस पी अपॉन पी नॉट, ये ऐसे लिखेंगे, इज इक्वल टू इनकी वैल्यूज पुट कर देंगे, डब्ल्यू बी की, एम ए की, डब्ल्यू ए की, एम बी की. ठीक है, तो वी हैव डब्ल्यू बी दैट इज सेम 50 इंटू 18 अपॉन 850 इंटू 60. तो दिस वैल्यू कम्स आउट टू बी 0.018 या 19 या 17 के अप्रॉक्सीमेट आएगा, एंड दिस इज द सेकंड पार्ट्स आंसर, दैट इज रिलेटिव लोअरिंग इन वेपर प्रेशर इज ऑलवेज इक्वल टू फॉर दिस
condition or the for this solution is always equal to 0.017. So this is how you will perform these types of numericals. ठीक है, easy था, कुछ नहीं दिक्कत है, सिर्फ आपको formula learn होना चाहिए. तो इस chapter के numericals करने का यही फंडा है. अगर आपको formula learn है तो पेपर में इस चैप्टर के न्यूमेरिकल्स इतने इजी आएंगे, सिर्फ वैल्यूज दी होंगी, पुट करके आंसर निकालना होगा. तो प्लीज़ प्लीज़, ये बहुत टिपिकल नहीं है, ये बहुत इजी है. ठीक है, सो दिस इज अबाउट द फर्स्ट न्यूमेरिकल प्रॉब्लम दैट वी हैव डन. नाउ मूविंग ऑन टू नेक्स्ट, द सेकेंड न्यूमेरिकल प्रॉब्लम इज हेयर नाउ. द वेपर प्रेशर ऑफ वाटर इज 12.3 किलो पास्कल्स. हमें वाटर का वेपर प्रेशर दिया हुआ है 12.3 किलो पास्कल. तो अगर वेपर प्रेशर वाटर का दिया हुआ है तो ऑब्वियसली हमें क्या दिया हुआ है, सॉल्वेंट का दिया हुआ है. तो हम अगर सॉल्यूशन में लिखेंगे, हम लिखेंगे पी नॉट इज इक्वल टू 12.3 किलो पास्कल एंड दिस कम्स आउट टू बी 12.3 इंटू 10^3 पास्कल. क्योंकि किलो पास्कल इज नॉट द एसआई यूनिट फॉर प्रेशर इज ओनली पास्कल. सो किलो पास्कल बिकम्स 10^3 पास्कल्स, राइट. सो नाउ नेक्स्ट, टेम्परेचर भी दिया हुआ है हमें, टेम्परेचर कितना है एट 300 केल्विन. टेम्परेचर की आई थिंक कोई नीड नहीं है बिकॉज हमारे पास कोई फॉर्मूला ऐसा है नहीं जिसमें टेम्परेचर यूज हो. सो कैलकुलेट द वेपर प्रेशर ऑफ 1 मोलर सोल्यूशन. हमें मोलैलिटी दी हुई है बेटा, वी हैव बिन प्रोवाइडेड विद मोलैलिटी दैट इज 1 मोलर. ठीक है, तो ऑफ अ नॉन वोल्टाइल सॉल्यूट, इसका वेपर प्रेशर फाइंड करना है, मतलब हमने पी फाइंड करना है. ठीक है, नॉन वोल्टाइल है. ठीक है, तो नॉन वोल्टाइल ऑब्वियसली क्या होगा, वो तो खुद वेपर बनेंगे नहीं. तो हमारे पास जो है पी इज इक्वल टू एक्स ए इंटू पी नॉट ए या पी ए नॉट, ये पी ए ही लिख लो, वो सॉल्यूट तो हमने दिखाई नहीं. तो हमने ये क्या करना है, फाइंड करना है. ये फाइंड करने के लिए ये तो हमारे पास गिवन है पी ए नॉट, बट हमारे पास क्या नहीं है, एक्स ए नहीं है. सो वी हैव टू कैलकुलेट एक्स ए फॉर दिस, दैट इज मोल फ्रैक्शन. तो हमें दी क्या हुई है, मोलैलिटी. फाइंड क्या करना है हमने, मोल फ्रैक्शन. तो हमें पता है कि अगर मोलैलिटी गिवन हो और मोल फ्रैक्शन फाइंड करना हो, तो रिलेशन था हमारे पास, वी डिड इट इन द प्रीवियस लेक्चर्स ऑल्सो फॉर दिस चैप्टर एंड इन द प्लस वन क्लास ऑल्सो, द रिलेशन बिटवीन मोलैलिटी एंड मोल फ्रैक्शन. स्मॉल एम इज फॉर मोलैलिटी, वी नो स्मॉल एम इज इक्वल टू, दैट इज मोलैलिटी इज इक्वल टू मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट, सॉल्वेंट की नहीं है ये, सॉल्यूट की एक्स बी लिख रहा हूँ मैं, इंटू 1000 अपॉन 1 माइनस एक्स बी इंटू मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट. यहाँ पे सॉल्यूट है, यहाँ पे मोलर मास सॉल्वेंट का है. ठीक है, तो अगर हम इसमें एक्स बी, इसमें से क्या निकाल लेंगे, एक्स बी निकाल लेंगे. क्यों, हमें ये पता है 1 है, तो इसको लिखेंगे हम 1 बाय यूजिंग दीज वैल्यूज इन दिस, मतलब 1 मोलर. एक्स बी निकालना है, इंटू क्या आ जाएगा, 1000 आ जाएगा अपॉन 1 माइनस एक्स बी इंटू वट वुड बी द मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट. सॉल्वेंट हेयर इज वाटर, सो वी आई एम राइटिंग हेयर दैट एम बी इज इक्वल टू 18 ग्राम पर मोल, इट इज ऑल्सो गिवन. ठीक है, तो यहाँ पे 18 पुट करूँगा, तो यहाँ से मेरे पास एक्स बी आ जाएगा एंड एक्स बी कम्स आउट टू बी अप्रॉक्सीमेटली 0.017 के बराबर आएगा अप्रॉक्सीमेटली. तो हम कह सकते हैं कि एक्स ए जो है वो होता है हमेशा 1, क्योंकि हमें यहाँ पे एक्स ए चाहिए, एक्स बी नहीं चाहिए. तो एक्स ए क्या आएगा हमारे पास, 1 माइनस 0.017 दैट कम्स आउट टू बी कितना आएगा, 0.98 कितना, 3. तो ये आएगा 0.983 आ जाएगा बेटा एक्स ए. ठीक है, एक्स ए हमारे पास आ गया. इस वैल्यू को, डेट इज एक्स ए को, अगर मैं यहाँ पुट करूँगा इस वैल्यू में, तो आई विल गेट पी इज इक्वल टू 0.983 इंटू पी ए नॉट. पी ए नॉट मेरे पास है 12.3 इंटू 10^3. तो सो दिस फैक्टर और दिस वैल्यू कम्स आउट टू बी, दैट इज पी इज इक्वल टू, टोटल मेरे पास आएगा ये, इसको मल्टीप्लाई से 0.9, तो 1 ही बन गया ना अप्रॉक्सीमेटली. तो ये आंसर ही वैसे ये आएगा, सॉरी. तो ये मैं दोबारा लिख रहा हूँ इसको, पी इज इक्वल टू, टोटल आंसर आएगा 12.083 10^3 है तो पास्कल आएगा, तो मैं इसको किलो पास्कल ही लिख रहा हूँ, तो मैंने 10^3 को छेड़ा ही नहीं. ठीक है, तो मेरे पास ये क्या आ गया, मेरे पास रिक्वायर्ड आंसर आ गया इस न्यूमेरिकल का. सो सिंपल था, हमें पेपर प्रेशर दिया हुआ था प्योर सॉल्वेंट का, हमें
सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर निकालना था, पर उसके लिए हमें मोलैलिटी दी हुई है सॉल्यूशन की। तो फर्स्ट क्या करेंगे हम, मोलैलिटी से निकाल लेंगे मोल फ्रैक्शन, क्योंकि हमें रिलेशन पता है ऑफ सॉल्यूट, सॉल्यूट से हम सॉल्वेंट का निकाल लिया, उसको इस फॉर्मूला में पुट कर दिया रॉड्स लॉ वाले में, हमारे पास वी विल गेट द वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन कंटेनिंग नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट। नाउ मूविंग ऑन टू नेक्स्ट न्यूमेरिकल प्रॉब्लम, दैट इज थर्ड वन इज अ सॉल्यूशन कंटेनिंग 30 ग्राम ऑफ नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट एग्जैक्टली इन 90 ग्राम ऑफ वाटर। तो हम साथ की साथ बेटा ये बेस्ट मेथड है कि अगर कोई न्यूमेरिकल करना है तो जो वैल्यूज आपको लगता है कि पता लगता है कि गिवन है वो प्लीज़ साथ के साथ लिख लिया करो। हमें सॉल्यूट दिया हुआ है नॉन वोलेटाइल, उसका कोई दिया ही हुआ कौन सा है कौन सा नहीं कुछ नहीं पता, सिर्फ ऐसा दिया हुआ कि नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट है, पर क्या है वो नहीं पता। ठीक है, तो मतलब हम उसका अभी मोलर मास फाइंड नहीं कर सकते। तो अभी हमने दिया 30 ग्राम ऑफ नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, इट मीन्स डब्ल्यू बी 30 ग्राम दिया हुआ है, एग्जैक्टली कितने में डाला है उसको, 90 ग्राम ऑफ वाटर में डाला है, तो वी है डब्ल्यू ए इज इक्वल टू 90 ग्राम्स, राइट, हैज़ अ वेपर प्रेशर ऑफ 2.8 किलो पास्कल। तो हमें पी दिया हुआ है, सॉल्यूशन का है वेपर प्रेशर, पी नॉट नहीं है, इट इज़ पी ओनली, इट इज़ 2.8 किलो पास्कल, किलो को मैं लिख लूँगा 10^3 पास्कल। ठीक है, तो मैंने डायरेक्टली लिख लिया, आप समझ रहे हैं प्लीज, ईजी है, हो जाएगा। उसके बाद क्या कह रहा है वो, कि उसके बाद कहना वो फर्दर 18 ग्राम ऑफ वाटर इज देन, सेकेंड केस है कहना 18 ग्राम ऑफ वाटर मैंने फिर लिया टू द सोल्यूशन में ऐड कर दिया, मतलब सोल्यूशन में वाटर का मास कितना हो गया, दिस प्लस 18 दैट इज 108 हो जाएगा, एंड न्यू वेपर प्रेशर दैट इज नया पी क्या बना हमारे पास, 2.9 बन गया किलो पास्कल। तो कैलकुलेट द मोलर मास ऑफ सॉल्यूट निकालना है, एम बी निकालना है हमने, और वेपर प्रेशर ऑफ वाटर निकालना है, हो जाएगा इजी है सिंपल। आपको दो ही क्वेश्चन बनेंगे, दो केस है तो ऑब्वियसली हो जाएगा, ये फर्स्ट केस था। ठीक है, तो और हमें मोलर मास ऑफ वाटर हम कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, कितना आएगा वो 18 ग्राम पर मोल। ठीक है बेटा, तो फर्स्ट केस की जो इक्वेशन है वो बनेगी पी नॉट माइनस पी अकॉर्डिंग टू दिस इज इक्वल टू डब्ल्यू बी इंटू एम ए अपॉन डब्ल्यू ए इंटू एम बी। ठीक है, तो इक्वेशन बनेगी क्या हमारे पास, पी नॉट नहीं गिवन, नहीं तो निकालना है हमने, एंड क्योंकि उसने बोला वेपर प्रेशर सॉल्यूशन निकालना है, एंड पी गिवन है हमें, पी कितना, सॉरी वाटर का निकालना है, तो पी गिवन है, पी कितना है हमारे पास 2.8 × 10^3। ठीक है, एंड पी नॉट जो निकालना ही है हमने, डब्ल्यू बी हमें गिवन है 30, एम ए हमने कब हमारे पास कितना है 18, ठीक है, अपॉन डब्ल्यू ए कितना गिवन है हमारे पास 90, एंड एम बी हमने निकालना है। तो ये बन गया हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन फर्स्ट केस से। ठीक है, अभी हम बनाएंगे इसकी सेकंड इक्वेशन फ्रॉम द सेकंड केस, तो प्लीज़ लिसन केयरफुली। तो फर्स्ट इक्वेशन ये बन गई बेटा, और सेकंड केस के लिए हमें दिया हुआ है क्या, सेकंड केस के लिए हमारे पास एक चीज़ बन जाएगी, वो बनेगी कि हमारे पास जो है डब्ल्यू बी वो तो सेम ही रहेगा, कितना रहेगा 30 ग्राम रहेगा, पर डब्ल्यू ए कितना हो गया 90 प्लस उसने बोला 18 ग्राम पानी उसने वाटर और ऐड कर दिया, तो ये क्या बन गया 108 ग्राम बन गया सेकंड केस के लिए, दिस इज अ केस सेकंड। ठीक है, फॉर द थर्ड न्यूमेरिकल ओनली, एंड पी जो था वो 2.8 से कितना हो गया था 2.9 किलो पास्कल हो गया था, तो 10^3 क्या हो गया बेटा किलो पास्कल लिख दिया मैंने, एंड एम ए पता ही हमें कितना होता है वो 18 ग्राम पर मोल। ठीक है, तो इससे जो इक्वेशन इस फॉर्मूले में अप्लाई करके क्या बनेगी, सिमिलरली वी कैन से पी नॉट माइनस पी कितना है 2.9 × 10^3 अपॉन पी नॉट इज इक्वल डब्ल्यू बी इज 30 सेम है, एंड डब्ल्यू एम ए इज 18 सेम है, पर एम डब्ल्यू ए चेंज हो गया दैट इज 108 हो गया इंटू एम बी, इक्वेशन बन गई सेकेंड। ठीक है, दिस इज द सेकेंड इक्वेशन। सो वट वी विल डू नाउ, वी विल डिवाइड द फर्स्ट एंड सेकेंड इक्वेशंस विद ईच अदर, डिवाइड फर्स्ट बाय सेकेंड, एनीथिंग सेकेंड बाय फर्स्ट, फर्स्ट बाय सेकेंड कुछ भी कर लो। तो ऑन डिवाइडिंग अगर हम इसको डिवाइड करेंगे फर्स्ट बाय सेकेंड, तो मैं आपको डायरेक्टली लिख रहा हूँ यहाँ पे क्योंकि मेरे पास स्पेस कम है, तो आप समझ लेना, करके देख लेना कॉपी पे कैसे आएगा। तो ये इसको डिवाइड करेंगे बेटा, तो हमारे पास नेट बचेगा जो ये बचेगा 2.8 10^3 अपॉन
पी नॉट माइनस 2.9 इनटू 10^3 इज इक्वल टू 6/5 बचेगा. इट कम्स आउट टू बी 6/5 ओनली. एंड 6/5 हो गया. तो ऑन सॉल्व इसको सॉल्व करोगे तो पी नॉट की फॉर्म में वैल्यू आएगी. तो पी नॉट हमारे पास आएगा 3.5 इंटू 10^3 पास्कल्स, 3.4 सॉरी इंटू 10^3 पास्कल्स. तो ये हमारे पास आ गया वेपर प्रेशर ऑफ वाटर दैट इज प्योर सॉल्वेंट. तो ये हमारे पास एक इक्वेशन सॉल्व हो गई. और अभी हमने फाइंड करना है मोलर मास. तो इस वैल्यू को अगर हम इसमें पुट कर दें, जैसे पी नॉट को इसमें पुट, मतलब वैल्यू बाय पुटिंग दिस वैल्यू इन सेकेंड, इसको मान लो 3, तो यूजिंग थर्ड इन सेकेंड में या फर्स्ट में किसी में भी कर लो कोई बात नहीं, सेम ही आएगा आंसर. ठीक है, यूजिंग थर्ड इन सेकेंड वी विल गेट व्हाट, वी गेट एम बी. तो हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा बेटा, एम बी आ जाएगा. तो एम बी कितना आएगा, वी गेट MB इज इक्वल टू 34 ग्राम पर मोल. तो ये हमारे पास MB आ गया. दिस इज अ सेकेंड आंसर, दिस इज अ फर्स्ट आंसर. सो दे ये न्यूमेरिकल्स थोड़ा इंपॉर्टेंट था, थोड़ा लेंथी भी था पर ईजी था. तो अगर ऐसे न्यूमेरिकल आएंगे पेपर में कि दो केस बन रहे हैं कि बाद में ए डाल दिया ये बन गया, तो ऑब्वियसली वहाँ पे क्या करना है, दो केसेस बना के दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर दो या एक की वैल्यू निकाल के दूसरे में पुट कर दो. ठीक है, या इक्वेट कर दो दोनों में से, एम बी एम बी इक्वेट कर दो, कुछ भी कर सकते हो आप. मतलब मैथमेटिक का कोई फॉर्मूला लगा सकते हो. तो प्लीज़ ये करना, मोस्टली यही करना कि दो इक्वेशंस बना के उनको डिवाइड कर दो तो ज़्यादा ईजी हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे जो कॉमन फैक्टर्स है वो ऑलरेडी कट हो जाते हैं. ठीक है, सो प्लीज़ ये याद रखना. दिस इज अबाउट द थर्ड न्यूमेरिकल प्रॉब्लम. नाउ वी विल गोना डू द फोर्थ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम. दैट इज नॉट न्यूमेरिकल प्रॉब्लम, दैट इज अ कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन ऑल्सो. And why is vapor pressure of aqueous solution of glucose lower than that of water? What is the aqueous solution of glucose ka vapor pressure पानी से कम क्यों होता है? तो इसका जो solution है वो हम easily हमें पता है क्यों होता है, पर explain कैसे करेंगे. हम बोलेंगे glucose is a non-volatile solute. Glucose क्या है? Non-volatile है. And when glucose is dissolved in water, the vapor pressure is lowered due to the following reasons. हम दो reason देंगे इसमें. तो मैं बता रहा हूँ आपको ऐसे ही लिखना है कि ग्लूकोज एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट है, इसलिए जब हम उसको पानी में डालते हैं डिसॉल्व करते हैं तो वेपर प्रेशर पूरे सॉल्यूशन का कम हो जाता है, क्योंकि दो कारण है उसके पीछे. फर्स्ट वन इज द रेट ऑफ इवेपोरेशन, राइट, डिक्रीजेस ड्यू टू इंक्रीज इन डेंसिटी. मतलब इट्स ऑलवेज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द डेंसिटी ऑफ द लिक्विड. अगर हम पानी में ग्लूकोज डाल दिया, कोई चीज़ सब्सटेंस डाल दिया, तो ऑब्वियसली उसकी डेंसिटी इंक्रीज हो जाएगी. व्हाई? बिकॉज नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर यूनिट वॉल्यूम क्या हो जाएंगे, इंक्रीज हो जाएंगे. तो डेंसिटी इंक्रीज होगी, अगर डेंसिटी इंक्रीज होगी तो रेट ऑफ इवेपोरेशन डिक्रीज होगा, अगर ये डिक्रीज होगा तो ऑब्वियसली वेपर प्रेशर भी क्या होगा, डिक्रीज होगा. ठीक है, एंड सेकेंड रीजन वी कैन से दैट सम फ्रैक्शन ऑफ सरफेस, सरफेस का कुछ पार्ट इज कवर्ड बाय ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स. तो कुछ सरफेस पानी के ऊपर वाला सरफेस है, सरफेस में जब पानी में हम ग्लूकोज डालेंगे तो सरफेस का कुछ पार्ट बेटा, कुछ फ्रैक्शन ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स ऑक्यूपाई कर लेंगे, जिसकी वजह से हम बोलेंगे कि रेट ऑफ इवेपोरेशन क्या हो जाएगा, डिक्रीजेस. तो हेंस रेट ऑफ इवेपोरेशन डिक्रीजेस, सो द वेपर प्रेशर ऑल्सो डिक्रीजेस. क्लियर? सो दिस इज द एक्चुअल आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. एंड दिस इज आई थिंक द क्वेश्चन ऑफ एनसीईआरटी एग्जाम्पल प्रॉब्लम ऑल्सो, एंड दिस इज ऑफ वेरी मच इंपॉर्टेंस. इसलिए मैंने आपको करवा दिया कि इसको ऐसे लिखना है. ठीक है, नाउ फिफ्थ वन इज एट 25 डिग्री सेल्सियस the vapor pressure of pure water is 23.76 mmHg दिया हुआ है हमें. एंड दैट ऑफ एक्वो सोल्यूशन ऑफ यूरिया इज दिस, तो पी सोल्यूशन का दिया हुआ है, सोल्यूशन का हम पी लेंगे, यूरिया का है 22.98
एम एम एच जी दिया हुआ है, ठीक है। कैलकुलेट द मोलैलिटी ऑफ सॉल्यूशन, क्या निकालना है हमने, मोलैलिटी निकालना है। तो मोलैलिटी निकालने के लिए हमें पता है कि P इज इक्वल टू पी ए नॉट एक्स ए होगा यहाँ पे, क्यों, क्योंकि पी बी नॉट तो जीरो ही होता है ना, तो P इज इक्वल टू पी ए नॉट एक्स ए होगा। तो यहाँ से हम क्या निकाल लेंगे, एक्स ए निकाल लेंगे, एक्स ए इज इक्वल टू पी अपॉन पी ए नॉट आएगा। P हमें दिया हुआ है 22.98 और पी ए नॉट दिया हुआ है 23.76, ठीक है। तो एक्स ए जो है उसकी वैल्यू सॉल्व करने के बाद आएगी 0.9672, तो एक्स बी कितना आ जाएगा 1 माइनस 0.9672 एंड डेट कम्स आउट टू बी 0.0328। तो ये तो यहाँ तक एक पार्ट हो गया, एक्स बी निकाल लिया हमने, एक्स ए निकाल लिया हमने, निकालनी क्या है मोलैलिटी। तो मोलैलिटी और मोल फ्रैक्शन हमें पता लगी अभी, अभी मोलैलिटी हम फाइंड कर सकते हैं जैसे प्रीवियसली हमने किया था इन द न्यूमेरिकल, कि मोलैलिटी और मोल फ्रैक्शन में जो रिलेशन है वो ये है, एक्स बी इंटू 1000 अपॉन 1 माइनस एक्स बी लिख लो चाहे एक्स ए लिख लो, यहाँ पे अभी अभी चल जाएगा यहाँ पे एम ए मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट कितना है, वाटर है, वाटर का मोलर मास कितना होगा, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ गिवन में कितना होगा 18 ग्राम पर मोल, ठीक है। तो इसकी वैल्यूज पुट करेंगे, तो इसकी वैल्यूज पुट करने के बाद दैट इज 0.0328 इंटू 1000 अपॉन एक्स ए 0.9672 इंटू वी हैव एम ए दैट इज 18। तो ये जो आंसर है बेटा मोलैलिटी का, वो आंसर इसका आएगा 1.88। दिस इज द रिक्वायर्ड आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। इजी था, मतलब याद रखना इस रिलेटिव लोअरिंग इन वेपर प्रेशर में आपको मोलैलिटी और मोल फ्रैक्शन का रिलेशन बहुत बार यूज करना पड़ सकता है, तो इसको प्लीज याद कर लेना, ठीक है। तो प्लीज यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे एक्स बी अपॉन एक्स ए लिया है मैंने, क्योंकि वहां पे पहले वाले में लिखा था 1 माइनस एक्स बी, क्योंकि वहां पे हमें एक्स बी पता था, तो ए एक्स बी नहीं था, ठीक है, तो एक्स ए नहीं था सॉरी। तो ये फिफ्थ था। नेक्स्ट वी हैव द सिक्स्थ क्वेश्चन, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम, कैलकुलेट द मास ऑफ नॉन वोल्टाइल सॉल्यूट। हमें नॉन वोल्टाइल सॉल्यूट पता नहीं कौन है, उसका मास निकालना है, हमें दिया हुआ है मोलर मास कितना दिया हुआ है यहाँ पे 40 ग्राम पर मोल, तो विच शुड बी डिजॉल्व इन 114 ग्राम ऑफ ऑक्टेन। तो हमें मास ऑफ सॉल्वेंट दिया हुआ है कितना 114 ग्राम, टू रिड्यूस इट्स वेपर प्रेशर टू 80%। वो बोल रहा है कि वेपर प्रेशर 80% रिड्यूस हो गया, इट मीन्स अगर पी ए नॉट सॉरी पी नॉट क्या बोलो मुझे पी ए नॉट बोलो 100 था, तो जो P था टोटल प्रेशर सॉल्यूशन का वो इसका 80% हो गया, दैट्स कितना हो गया वो 80 हो गया। याद रखना इसका मतलब ए होता है, अगर उसने दिया हुआ 20% रिड्यूस हो गया तो मतलब वो 20% रह गया रिड्यूस होके, रिड्यूस इज टू लिखा हुआ है, बाय नहीं लिखा हुआ, अगर बाय लिखा होता तो यहाँ पे 20 आता, यहाँ पे लिखा हुआ है 280% तक रिड्यूस हो गया, तो ये हो गया, ठीक है, ओके। तो ये हमें दिया हुआ है, तो वी कैन ईजिली वी हैव टू कैलकुलेट वट द मास ऑफ दी सिंपल। ये हमारे पास ईजी क्वेश्चन आ गया, मतलब ये हमें पता है, ये हम कर सकते हैं। हमें पता है कि जो मोल फ्रैक्शन है सॉल्वेंट की, उसका फॉर्मूला होता है नंबर ऑफ मोल्स ऑफ ए अपॉन नंबर ऑफ मोल्स ऑफ ए नंबर ऑफ मोल्स ऑफ बी, रही होता है ना, राइट, ये पता है एन ए अपॉन एन ए प्लस एन बी, राइट। तो ये क्यों लिखा है मैंने, क्योंकि हम जो फॉर्मूला अप्लाई करेंगे वो यहाँ पर ये करेंगे, पी इज इक्वल टू पी ए नॉट एक्स ए, पी पता है, पी ए नॉट पता है, पी 80 है, पी ए नॉट 100 है, एक्स ए हम यहाँ से निकाल लेंगे, 80 इज इक्वल टू 100 इंटू एक्स ए, तो दिस इम्प्लाइज एक्स ए इज इक्वल टू 0.8 आ जाएगा, ठीक है। तो एक्स ए हमारे पास आ गया, एन ए हमें पता है क्या होता है, तो एक्स ए क्या है 0.8 है, एन ए इज मास अपॉन मोलर मास, एन ए अगेन इज मास अपॉन मोलर मास, एन बी मास अपॉन मोलर मास, यहाँ पे दोनों ए ए आएंगे, सॉरी यहाँ पे ए ही आएगा, यहाँ पे बी भी आएंगे, और इसकी वैल्यूज पुट कर दो, ये 0.8 था इज इक्वल डब्ल्यू ए, डब्ल्यू ए कितना दिया हमें 114 अपॉन द एम ए, एम ए क्या आएगा ऑक्टेन है बेटा, ऑक्टेन होता है जो ऑक्टेन है ना एल्केन है,
तो C8 होंगे, एल्केन का फॉर्मूला होता है CnH2n+2, तो H18 आएगा, ठीक है। तो इसका हम मॉलिकुलर मास फाइंड करेंगे तो वो हमारे पास कितना आएगा, हमेशा वो भी 114, इसका जितना मोलर मास है, सॉरी मास है, उतना ही इसका क्या आएगा, मोलर मास आएगा, ठीक है। तो दिस अपॉन 114 अपॉन 114 प्लस, यहाँ पे डब्ल्यू बी हमने निकालना है, एम बी इज़ द मोलर मास ऑफ सॉल्यूट दिया हुआ है 40। तो इसको सॉल्व करने के बाद जो हमारे पास डब्ल्यू बी आएगा, डेट इज़ ऑलवेज 10 ग्राम आएगा। तो दिस इज़ द रिक्वायर्ड आंसर फॉर दिस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम। तो ये भी था, थोड़ा डिफरेंट था, तो प्लीज़ इसको याद कर लेना कि ऐसे करने हैं। तो अभी मैं आपको जो सेंड करूँगा PDF फाइल्स में, तो उसमें सॉल्ट न्यूमेरिकल्स भी होंगे, अनसॉल्ट आई थिंक मैंने आपको कल ही सेंड कर दिए थे, तो प्लीज़ वो इसमें से ऐसे करने हैं वो तो कर लेना। तो क्वालिटी प्रॉपर्टीज वाले आज करूँगा, कल भी किए थे मैंने वो रॉड्स लॉ वाले, उसमें भी कुछ क्वेश्चन थे इससे रिलेटेड, तो मैंने आज आपको करवा दिए, तो वो आज सॉल्व हो जाएंगे। और अभी आज और असाइनमेंट सेंड करूँगा, तो ये प्लीज़ कर लेना, ठीक है, ओके। एंड बेटा आज के लिए इतना ही करेंगे, बिकॉज क्योंकि मैं अगर आपको नेक्स्ट करवाऊँगा ना प्रॉपर्टी, तो आपको कन्फ्यूज़न हो जाएगी। वो पहले प्लीज़ इसको अच्छी तरह से अंडरस्टैंड कर लो, दैट इज़ रिलेटिव रोइंग इन वेपर प्रेशर को, इसकी थ्योरी पार्ट और इसका न्यूमेरिकल पार्ट, ठीक है। तो आपको आज उसकी वर्कशीट भी सेंड करूँगा साथ में, और कल जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम करेंगे एलिवेशन एंड बॉइलिंग पॉइंट एंड डिप्रेशन एंड फ्रीजिंग पॉइंट, दोनों इकट्ठे कर लेंगे या फिर अकेला अकेला कर लेंगे, कोई बात नहीं है, अकेले के लिए करेंगे ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। तो प्लीज़ ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई डाउट है मेरे से कभी भी पूछ लेना, ओके। सो बेटा डैट्स ऑल फॉर द डे, थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर, स्टे होम प्लीज़, स्टे सेफ़।